हेलो दोस्तों, बात करने वाले हैं 3 बेस्ट खांसी के सिरप के बारे में जो किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। तो पहले वाले का नाम है गिरलिंटस एक्सपेंट कफ सिरप। दूसरा है एम्ब्रोडिल एलएक्स कफ सिरप। तीसरा है कोरेक्स डीएक्स कफ सिरप। पुराने से पुराने खांसी हो उसमें चलाइए एक फाइल, आपका खांसी जल्द ठीक हो जाएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो या लग रही हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि किसी का पुराने से पुराना खांसी हो तो ठीक हो सके। थैंक यू।